I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. हेलो व्हाट्सअप गाइस, स्वागत है आपका यूनिकॉर्न अभी नामक गेमिंग चैनल पे। तो जैसा कि आपने थंबनेल देख के समझ ही गया होगा कि मैं इस वीडियो में आपको पबजी की सारे गन साउंड सिंगल शॉट डाउनलोड करना बताने वाला हूँ। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम आ जाते हैं अपने क्रोम पे, और क्रोम पे आपको सर्च करना है पबजी गन साउंड। उसके बाद आपको ये सेकेंड वाली जो वेबसाइट है mobcup.net, इस पर क्लिक करना है। वैसे मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और आप यहाँ से डायरेक्टली साइट विजिट कर सकते हैं। और जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ, और जैसे ही मैंने सर्च किया था पबजी गन साउंड, तो यहाँ पे सारे गन्स की साउंड आ चुकी है। आप बारी बारी से जिसको चाहे उसको टैप करके प्ले भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं प्ले करके आपको दिखाता हूँ M4 की। तो ये तो भाई साहब पूरा एक स्प्रे था M4 का, लेकिन मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहीं से आप पबजी की सारे गन्स के सिंगल शॉट भी डाउनलोड कर सकते हैं, सिंगल शॉट के साउंड्स। जैसा कि मैंने अभी सर्च किया था ऊपर M24, और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो देखिए इसमें आपको हर एक का सिंगल शॉट भी मिल जाएगा। जैसे कि ये 2 सेकंड का फ़नी गन शॉट है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए क्या आता है साउंड। तो आप नेम से सर्च भी कर सकते हो या फिर नीचे स्क्रॉल करके भी देख सकते हो। तो ये ओम की सिंगल शॉट थी, और इसको डाउनलोड करने के लिए डायरेक्ट डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा। और मेरा तो एंड्रॉयड है, इसलिए मैं डाउनलोड MP3 फॉर एंड्रॉयड पे क्लिक करूँगा और ये डायरेक्ट डाउनलोडिंग हो जाएगा। और देख सकते हैं आप कि ये मेरे फ़ोन स्टोरेज में भी आ चुका है। तो चलिए मैं आपको अब दूसरी गन्स की भी डाउनलोड करना दिखाता हूँ। जैसे कि मैं सर्च कर लेता हूँ, यहाँ ऊपर आपको सर्च का आइकन मिल जाएगा, उस पर सर्च कीजिए। जैसे मैं हेडशॉट सर्च करता हूँ तो देखिए कितने सारे आ जाते हैं साउंड। आपको फनिंग साउंड में मिल जाएंगे मॉन्टेज के लिए, जो आप यूज़ करना चाहो। इसको प्ले करके देखते हैं। Headshot. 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 तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फ़नी साउंड्स भी है। चलिए अब मैं गोजा की सर्च करके दिखाता हूँ। तो ये वही हमारी गोजा, और ये आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको सेम उसकी बहुत सारी मिल जाएगी साउंड, सिंगल शॉट या जो भी पूरी फुल स्प्रे उसकी मिल जाएगी। तो जो आपको पसंद आए उसको डायरेक्ट टैप करके आप डाउनलोड पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैंने तो ऑलरेडी कर रखी है इन सबको डाउनलोड अपने मॉन्टेज के लिए। जैसे मैं आपको, चलिए लास्ट स्कावेल भी दिखाई देता हूँ। आप सारी गन की सर्च कर सकते हो, वैसे तो जो भी है फ़नी साउंड से लेके सारा गन का सिंगल शॉट फुल स्प्रे सब मिल जाएगा यहाँ। जैसे कि देख सकते हैं आप स्कावेल की इतनी सारी आ रही है, तो मैं कुछ प्ले करके भी देख लेता हूँ। आप YouTube पे दूसरी वीडियो देखोगे तो वो डायरेक्ट आपको 3 मिनट या 4 मिनट का पूरा फुल पैक देता है, तो वहाँ से आपको बार बार ट्रिम करके साउंड लाना पड़ता है, पर यहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। जैसा कि मुझे इसका ये स्कावेल का साउंड पसंद आ गया तो मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। और आप जितना चाहे, जो भी चाहे पैन वैन सबकी साउंड डाउनलोड कर सकते हो और उनको ईजिली अपने मॉन्टेज में यूज़ कर सकते हो।